कि मेरी माँ मेरी हर बहानों को जानती। जब मैं उदास रहूं, हंसाने की हर तरकीबें अपनाती। लाख कोशिश करूं तकलीफों में अकेले रहने की, पर वो तो माँ है जनाब, बिना बताए मेरे गमों को जान लेती। चार लाइन बिहार पे सुनिएगा कि किसी को देखकर मत जज किया करो, किसी को देखकर मत जज किया करो, क्योंकि हम बिहारी थोड़े पिछड़े जरूर हैं पर कमजोर नहीं। बेशक हमारी भाषाएं थोड़ी ठेठ है पर यकीन मानिए अपनापन है, कोई दिखावा नहीं। हमारे पहनावा या वेशभूषा से मत आंकना हमें, क्योंकि हम अब भी अपनी संस्कृतियों से जुड़े हैं, कोई गवार नहीं। मानती हूँ कि शहरों की महफिलों से दूर हूँ, क्योंकि हमें इज्जत भरी प्यार पसंद है, शोहरत भरी नफरतें बर्दाश्त नहीं। एक सुनिएगा कि आदत है मेरी लिखकर कुछ भी स्टेटस में लगाने की, तो उधर से रिप्लाई आता है, सुनिएगा कि तू लिखकर मत लगाया कर अपनी स्टेटस में, मैं यूं ही तेरा हर जज्बात समझ लूंगा, और हर बात में इतनी रोया मत कर मेरी जान, वरना मैं खुद का ही जान ले लूंगा। एक सुनिएगा कि जैसे प्यार में लड़ाई झगड़े हो जाती है तो और प्यार बढ़ जाता है जब दूरी आती है, तो उस पर लिखी थी दो लाइन, सुनिएगा कि यूं ही छोटी छोटी बातों पर रूठ मत जाया करो, तेरे बिना थम सी जाती हूँ दूर मत जाया करो, बेहिसाब लड़ लिया करो मुझसे पर शांत मत रहा करो, मेरे चेहरे की सुकून हो तुम, यूं तरपाया मत करो। एक और सुनिएगा कि दर्द भी तेरे मरहम भी तेरे अगर मैं खोई हूं तो हर ख्याल तेरा, मैं उलझी सी लड़की तो मुझे सुलझाने का श्रेय तेरा, अल्फाज मेरे पर जिक्र तेरा, ए इश्क बता मेरा क्या, सब कुछ तो तेरा। एक सुनिएगा, आजकल अगर सेम कास्ट हो तो ये लव मैरिज मतलब आराम से घर वाले मान जाते हैं, तो उस पे दो लाइन सुनिएगा कि समाज और इज्जतों के नाम पर प्यार की कुर्बानी दिए जा रहे हैं, जात पात की बेबुनियाद जाल में रिश्ते उलझे जा रहे हैं, बदनामी का नाम बोलकर घर वाले प्यार जैसे पवित्र रिश्तों का गला घोटे जा रहे हैं। एक ऐसे लिखी थी, सुनिएगा कि मैं आर्मी का बंदा हूँ हर पल तेरे साथ ना रहूंगा, इंतजार करेगी क्या मेरा जब मैं तेरे पास ना रहूंगा, तो मैंने कहा कि आजमा कर देख लो मेरे इश्क को आखिरी अंजाम तक साथ दूंगी, दो चार महीने तो क्या पूरी जिंदगी काट लूंगी। एक और सुनिएगा कि वो मांग रखा है मन्नते मंदिरों में अगली बार तेरे दर पे उसके साथ आऊं तो ऐ खुदा तू भर दे उसकी झोली खुशियों से मैंने भी एक धागा उस चौखट पर बांध रखा। एक सुनिएगा कि लहरों को देखकर समंदर की गहराई नहीं नापा करते, गुमनाम राहों पर चलकर फलक का अंदाजा नहीं लगाया करते, और किसी के आज को देखकर उसके कल का पता नहीं लगाया करते, अगर जानना है मुझे तो आओ परखो मुझे, अरे साहब यूं ही अफवाहों को सुनकर इल्जाम नहीं लगाया करते।